क्या आप जानते हैं पाकिस्तान में एक ऐसी वादी भी मौजूद है जहां हर मोड़ पर जन्नत का मंजर दिखाई देता है। आज हम आपको वादी नीलम के ऐसे मकामात दिखाएंगे जो खूबसूरती में किसी ख्वाब से कम नहीं। आखिर तक जरूर देखें। क्या आपने कभी ऐसी झील देखी है जिसका पानी आईने की तरह शफाफ और आसमान की तरह नीला हो? रत्ती गली झील सताए समंदर से हजारों फुट बुलंदी पर वाक़ई एक कुदरती शाहकार है। चारों तरफ बर्फपोश पहाड़, सब्ज मैदान और ठंडी हवा इस जगह को जन्नत का मंजर बना देते हैं। ये वो मकाम है जहाँ पहुंचकर इंसान दुनिया की हर परेशानी भूल जाता है। अगर आप वाकई कुदरत की खामोशी को महसूस करना चाहते हैं तो बाबू वैली जरूर जाएं। सरसब्ज मैदान, रंग बिरंगे जंगली फूल और बर्फ से ढके पहाड़ इस जगह को बेमिसाल बना देते हैं। ये मकाम अभी भी निस्बतन कम दरियाफ्तशुदा है, इसीलिए यहाँ सुकून और खूबसूरती अपनी असल शक्ल में मौजूद है। बादलों के ऊपर बसा हुआ एक ऐसा गाँव जो किसी परियों की कहानी का मंजर लगता है। अड़ंगकील तक पहुँचने के लिए मुख्तलिफ ट्रैक करना पड़ता है, लेकिन वहाँ का नजारा हर कदम की थकन उतार देता है। लकड़ी के घर, सरसब्ज मैदान और धुंध में लिपटे पहाड़ इस मकाम को नाकाबिल फरामोश बना देते हैं। ताऊपट वादी नीलम का आखिरी गांव है जहां सड़क खत्म होती है और जन्नत शुरू होती है। यहाँ बहता हुआ दरियाई नीलम, लकड़ी के खूबसूरत घर और खामोश फिजा दिल को अजीब सा सुकून देते हैं। ये मकाम अपनी कुदरती खूबसूरती और सादगी की वजह से हर आने वाले के दिल में बस जाता है। अगर आप असल कश्मीर देखना चाहते हैं तो ताऊपट जरूर जाएं। अगर आपको हमारी ये कोशिश पसंद आई हो तो हमारे चैनल स्ट्रीट पाकिस्तान को लाइक और सब्सक्राइब करें।